हेलो मित्रों, गुड मॉर्निंग। राइट, टुडे वी कंटिन्यू अवर द एक्सरसाइज, राइट 1.1। यू ऑलरेडी नो दैट द सेट थियरी एंड मतलब सेट्स, ओके, एंड डिस्क्रिमिनेशन ऑफ द सेट द टू मेथड्स। वन इज अ सेट बिल्डर फॉर्म एंड अदर इज अ रोस्टर फॉर्म। द लिस्टिंग मेथड्स ऑल्सो यूज से दैट। Right, so let's start the question number 5. List of the all the members, okay, of the following here. Right, the first of that here, students, A. Right, A, that means here is given that X. X is an odd natural number. Okay, X is an odd natural number. So you know that natural number starting, but odd. 1, 3, 5, 7, 9, up to okay, infinite, they are all are the odd numbers. So clear, first question. Right, number 2, B. X is an integer, minus 1 by 2 less than X, less than 9 by 2. So minus 1 by 2, that means 1 by 2, that means 0.5. How much? 0.5, right? Okay, and 9, that means the 9 by 2, that means 4.5. So integer is a 4. Okay, so 4.5 less than Siddhi was at 4, right? The 4 is less than 9 by 2. So here, so set B is equal to, okay, so here the 0, 1, 2, 3 and 4. Why not take 5? Because 9 by 2, okay, between minus 1 by 2 to 9 by 2, okay, so minus 0.5 to 4.5. So all are integer 0, 1, 2, 3 and 4, okay. Now see, x is an integer, x square less than 4. It's the first point, x square. Okay, so you know that here the x square. So that means x is equal to minus 2 and plus 2. So here minus 2 and 2, right? The value of x is between minus 2 include and 2. Okay, so aise number ke squares indicate karo, jo 4 less than 4 or equal to 4 ho. So here is very simple, this is your indication. So the C set is equal to minus 2 included into less than or equal to, okay, so minus 2, minus 1, minus 1 square 1 is always less than 4, okay, 0, plus 1 and plus 2, right? So you got the answer, understand? Okay, now fourth questions. XX is a letter in the word loyal. Okay, so you know that this is the which kind of the form, roster form hai. Okay, X is the letter, so L, comma O, comma Y, comma A, right? L two times, so we written only one times, understand? Okay, now here E said X is a month of year not having the 31 days, right? Not 31 days, January, 31 days, Feb. Okay, so चलो फिर देन मार्च अप्रैल मई जून जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जून जुलाई ओके जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर November, okay, finish, clear, okay, they are not having the 31 days, okay. 6, X is a consonant in the English alphabet preceding K, K से पहले वाले बच्चों, okay, तो आप जानते हो vowels कितने, A, I, O, U, okay, A, E, I, O, N, U, तो K से पहले तीन आ जाएंगे, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, right? तो इसके अलावा तीन को छोड़ के आप लिख सकते हो, तो it is the B, C, D, E नहीं आएगा, H, I नहीं, J, okay, H, and K, right? तो preceding K, K नहीं आएगा, A, B, C, D, E, E नहीं आएगा, H, G, H, H, G, A, B, C, D, E, F, G, E, F, E, F, G,
आई जे एंड के, चलो क्लियर। नाउ 16 मैच आपके सामने, एक तरफ आपको क्या दिया है, कौन सा फॉर्म दिया है आपको बच्चों, ये वाला लिस्टिंग या रोस्टर फॉर्म में सामने आपके पास है टेक्स्ट बुक के अंदर, वो है सेट बिल्डर फॉर्म। तो मैंने यहाँ पे सीधे आंसर लिख दिया है 1 2 3 4, राइट 1 2 3 एंड 6, दे आर द, सीधी बात है क्या है बच्चो, इट इज द फैक्टर ऑफ 6, ओके। तो एक्स एक्स इज अ नेचुरल नंबर एंड द डिविजर ऑफ सेक्स, सब ओके। नाउ 2 एंड 3, तो 2 एंड 3 क्या हो सकता है, एक तो सीधी बात है प्राइम नंबर्स है, क्या है प्राइम नंबर्स है, तो दूसरा ऑप्शन उसी के बेस एक्स, एक्स इज अ प्राइम नंबर्स एंड अ डिविजर ऑफ 6, 2 एंड 3 प्राइम डिविजर ऑफ 6, ओके। फिर मैथमेटिक्स लिखा है, ओके, तो एक्स इज अ लेटर ऑफ द वर्ड मैथमेटिक्स, फिर 1 3 5 7 9, तो ये सब क्या है ऑड नंबर्स है, तो एक्स इज एन ऑड नंबर नेचुरल नंबर्स, ओके, लेस देन 10, 10 से छोटे सारे हमारे पास ऑड नंबर्स है, क्लियर। ये सब बात समझ में आ गई एकदम क्लियर, ओके। तो लेट्स स्टार्ट, वी स्टार्ट द सम डेफिनेशंस, ओके। ओके बच्चों, तो सम टाइप्स ऑफ द डिफरेंट काइंड, डिफरेंट टाइप्स ऑफ द साइड्स, ओके, टाइप ऑफ द साइड्स। नाउ फर्स्ट इज द एम्प्टी साइड, एम्प्टी साइड, राइट, अ सेट कंटेनिंग नो एलिमेंट्स, ओके, एट ऑल इज कॉल्ड द एम्प्टी साइड, ऑल्सो द नल साइड एंड ऑल्सो द वॉइड साइड, ओके। तो कोई भी अगर साइड के अंदर अगर आप मानते हो कि कोई एलिमेंट्स नहीं है, ऑल साइड्स आर कॉल्ड द एम्प्टी या नल साइड या वॉइड साइड, राइट, ओके। सो इट इज डिनोटेड बाय फाई या द सिंपली द एम्प्टी ब्रेसेस, क्लियर, ओके। सो आई गिव द एग्जांपल, व्हेन एक्स एक्स बिलोंग्स टू एन, 2 लेस देन एक्स लेस देन 3, ओके। सो द नेचुरल नंबर बिटवीन 2 एंड 3, ओके, तो 1 2 3 4 तो नेचुरल है, 2 और 3 के बीच में और कोई नेचुरल नंबर नहीं है, सो दिस इज द नल सेट, ओके, अंडरस्टैंड दिस, ओके। नाउ द सेकंड टाइप इज कॉल्ड सिंगलटन सेट, सिंगलटन वर्ड से पता चल जाता है, तो अ सेट कंटेनिंग एग्जैक्टली वन एलिमेंट इज कॉल्ड अ सिंगलटन सेट, राइट, क्या है ओनली वन एलिमेंट, हाँ एग्जैक्टली वन, इट्स कॉल्ड अ सिंगलटन सेट, दैट मीन्स अगर आप मानते हो कि समझो कि मैंने ऐसा लिखा है तो ये सिंगल टोन सेट है, मान लो सेट में मैंने ऐसा 5 भी लिखा तो ये सिंगल टोन सेट है, ओके। यहाँ पे ये सिंबल हो गया और वो एलिमेंट हो गया सेट का, राइट, अंडरस्टैंड, तो वन एलिमेंट, सो दैट्स व्हाई कॉल्ड द सिंगल टोन सेट, चलो क्लियर, ओके। नाउ फाइनाइट सेट और इनफाइनाइट सेट बच्चों, फाइनाइट सेट्स, ओके, सो फाइनाइट सेट दैट मीन्स द empty set or a non-empty set in which the process of counting of the elements surely comes to an end, यानी जो members होते हैं, जो set के members है, आप उसको count करना शुरू करो और आप end तक पहुंच पाओ ना, वो सारे sets को हम लोग क्या बोलते हैं, finite set कहते हैं, क्या कहते हैं, finite set, right, and a set which is not finite is called the infinite set, and जिसका ending end possible नहीं है, ओके, तो अ सेट विच इज नॉट फाइनाइट इज कॉल्ड द इनफाइनाइट सेट, क्लियर, ओके। नाउ इंपोर्टेंस, द नंबर ऑफ द डिस्टिंक्ट एलिमेंट, दिस व्हाई इट इज कॉल्ड द डिस्टिंक्ट, ओके बच्चों, डिस्टिंक्ट दैट मींस डिफरेंट, सो द नंबर ऑफ द डिफरेंट एलिमेंट्स द डिस्टिंक्ट कंटेन इन द फाइनाइट सेट ए, इट इज डिनोटेड बाय नंबर ऑफ ए, सो नंबर ऑफ सेट ए इज द सिंबल ऑफ द सेट, हाउ मेनी मेंबर्स इन द गिवन सेट, फॉर एग्जाम्पल यू हैव द ए इज इक्वल टू 1 2 3, राइट, यू रिटर्न हियर द नंबर ऑफ ए सेट इज द एलिमेंट 3, गॉट इट, सो इट वेरी इंपॉर्टेंस, ओके, सो नंबर ऑफ ए दिस सिंबल इज, राइट, हाउ मेनी एलिमेंट, सो 3, इट इज डिनोटेड बाय नंबर ऑफ ए इज इक्वल टू 3, राइट। नाउ इक्वल सेट, so example of the finite and infinite set, the first of the every number sets, okay, natural number set, whole number set, integer, okay, real numbers, all n z q r, all are the infinite set, clear,
Understand this? Okay, even number set, odd number set, all are the infinite sets. Chalo, clear? Okay, now equal set here, bacho. So equal set matlab the two set A and B. Okay, R say to be equal if they have exactly same elements. Alright, it is called the equal set. And also we can written here A is equal to B. Matlab two set A and B, so A equal to B. P hai to P and Q. Understand? Right? Okay. Now the equivalent sets, bacho. Two finite sets A and B. Two finite, huh? Countable, right? Two finite sets. Okay, are said to be equivalent if number of A is equal to number of B. Means, okay, number of elements of the both the sets are equal. Not members equal, but number of elements are equal, then it is called the equivalent set. What is the difference of these two set? Equal and equivalent? Equal set matlab all members are same. Right? And equivalent set that means only number of elements same. Right? Matlab set A mein 3 elements hai, set B mein bhi 3 elements hai, both are different. Ek mein A, B, C, ek mein 1, 2, 3 hai. Okay? तो उसको आप इक्विवेलेंस सेट कह सकते हो, नॉट अ इक्वल सेट. अंडरस्टैंड? ऑल इक्वल सेट इज इक्विवेलेंट, बट ऑड इक्विवेलेंस सेट इज नॉट इक्वल. अंडरस्टैंड? क्लियर दिस पॉइंट्स? ओके, सो दे आर द ऑल टाइप्स ऑफ द डिफरेंट टाइप्स ऑफ द सेट्स, एम्प्टी सेट, सिंगलटन सेट, फाइनाइट इनफाइनाइट सेट्स. ओके, देन आफ्टर इक्वल सेट एंड इक्विवेलेंस सेट, दे आर ऑल बेसिक इंफॉर्मेशन अबाउट द सेट्स. राइट? इंपॉर्टेंस है, प्रिपेयर दिस. ओके, राइट डाउन. क्लियर? ओके, लेट्स स्टार्ट द एक्सरसाइज. ओके, ओके बच्चों, चलो क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 1.2 क्वेश्चन नंबर 1. राइट? ओके, तो अभी तक आपने सारी डेफिनेशन देखी, उसी बेस आपको क्वेश्चन के आंसर्स देने हैं. बहुत सिंपल है. विच ऑफ द फॉलोइंग आर एग्जांपल ऑफ द नल सेट? व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ नल सेट? एम्प्टी सेट. अ सेट इज कंटेनिंग नो एलिमेंट्स या विदाउट एलिमेंट्स इज कॉल्ड द नॉन एम्प्टी सेट. राइट? ओके, द सेट ऑफ ऑड नेचुरल नंबर्स विच इज डिविजिबल बाय 2. राइट? द फर्स्ट, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ ऑड नंबर्स? A number which is not divisible by 2 is called the odd number. Right? So, कोई भी odd number 2 से divisible नहीं होगा. तो ऐसा हमें कोई number मिलने वाला नहीं है. So, this is the null set. Right? So, yes, it is a null set. Okay, this set is a null set. Understand? Okay? Now, the set of even prime numbers. Even numbers मतलब all numbers which is divisible by 2. Right? So, starting you know that 2, 4, 6, 8, up to infinity, all even numbers, right? Okay, so but kya bula? Even prime bula hai. So prime number, that means a number has two elements, one and itself, right? So isme se dekho, iske factor se, iske factor se, iske nahi hai. So seedhi baat hai bachcho, iska answer hai 2. Okay, so is not null set, right? Ye kya ho gaya bachcho? Singleton set ho gaya, one element ho gaya. Understand this? Okay, so it's not a null set. चलो question number 3 पे चलते हैं. X is a natural number. X greater than 5 and X less than 5 and X greater than 7. Okay, मान लो आपको natural number, तो 5 से छोटे natural numbers हैं. कौन से हैं? 1, 2, 3, 4. और 7 से भी हैं. Right? 7 से भी ज़्यादा 8, 9, 10 up to infinity. बट सेम नंबर्स नॉट साइमल्टेनियसली इज पॉसिबल. समझ रहे हो ना? एक ही नंबर ऐसा है जो 5 से कम भी हो और 7 से ज्यादा भी हो, ऐसा कोई नेचुरल नंबर पॉसिबल है? नो. राइट? तो इट इज, आप कह सकते हो बराबर दिस सेट इज नॉट, सॉरी इट इज बराबर, ऐसा नंबर पॉसिबल नहीं है. सो इट इज अ नल सेट. बराबर है ही नहीं, कोई एलिमेंट ही ऐसा पॉसिबल नहीं है, तो नल सेट है. क्लियर? ओके, चलो एक स्टेप आगे बढ़ते हैं. तो फिर व्हाई इज अ पॉइंट कॉमन टू एनी टू पैरेलल लाइंस? तो व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ पैरेलल लाइंस? अ लाइन डज नॉट इंटरसेक्ट ईच अदर, देन दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड द पैरेलल लाइंस. तो कोई भी पैरेलल लाइंस के अंदर कोई पॉइंट कॉमन नहीं होता.
अगर कॉमन होता तो इंटरसेक्टिंग लाइन हो जाता, राइट। फॉर एग्जाम्पल दिस इज एंड दिस इज 40, दे आर नेवर इंटरसेक्ट, अंडरस्टैंड। ओके, सो दिस इज ऑल्सो नल साइड, ओके, दिस इज ऑल्सो नल साइड, चलो अंडरस्टैंड, क्लियर, नल साइड क्लियर। ओके, सो नाउ सेकेंड एक्सरसाइज बच्चों, विच ऑफ द फॉलोइंग साइड्स आर फाइनाइट और इनफाइनाइट, राइट। ओके, द फर्स्ट ऑफ दैट फाइनाइट और इनफाइनाइट, दैट मीन्स ओके, व्हाट इज द फाइनाइट सेट, द सेट कंटेनिंग द एलिमेंट्स विच काउंटिंग टू एंड, यानी आप जो भी फाइनाइट सेट होता है तो उसका जो एलिमेंट्स है वो आप उसको काउंट कर सको, मतलब काउंटिंग में एंड तक पहुंच सको, ओके, एंडिंग नंबर कह सको कि वो कितना है, तो इट इज फाइनाइट, और जो फाइनाइट नहीं होता है वो सब इनफाइनाइट है। तो चलो फर्स्ट क्वेश्चन बच्चों, हियर द फर्स्ट क्वेश्चन इज ओके, द सेट ऑफ मंथ ऑफ द ईयर लाइक ओके, क्या कहोगे, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ओके, मई, और फिर जून, मई है, फिर जून, ओके, जुलाई, फिर अगस्त, ओके, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर, राइट, काउंटेबल, इससे अलावा नहीं है, यस काउंटेबल, 12, यू काउंट एट द डेट, तो यस दिस इज द, क्या लिख सकते हो, फाइनाइट सेट, चलो अंडरस्टैंड, बिकॉज काउंटेबल है, ओके, जिसका एंड पॉसिबल है, ओके, एंड ना कह सकते, ओके, दिस वन 1, 2, 3, 4, 5 अप टू इंफिनिटी, सो दिस इज द सेट ऑफ आई थिंक नेचुरल नंबर, मैंने पहले बताया ऑल नंबर सेट इज मोस्टली फाइन इनफाइनाइट सेट, सो दिस इज द इनफाइनाइट सेट, अंडरस्टैंड, ओके, अगर इसी में आपको बताओ कि ए क्या हो गया, फाइनाइट एज की वजह नंबर ऑफ एज इक्वल टू कितना हो गया, 12, राइट, 12 मंथ, ओके, तो सीधी बात है ना, ओके, चलो द सेट ऑफ पॉसिबल इंटीजर, अ पॉजिटिव इंटीजर ग्रेटर देन 100, अ सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर्स ग्रेटर देन 100, पॉजिटिव 100 से ज्यादा तो कितने हैं, बहुत इनफाइनाइट है, राइट, बहुत सारे हैं, अनकाउंटेबल है सब, जहाँ तक गिनती आती है वहाँ तक, राइट, तो ये इनफाइनाइट सेट होगा, लेकिन यहाँ पर मैं ग्रेटर देन की जगह पे लेस देन लिख दूँ तो ये वापस फाइनाइट हो जाएगा, ओके, चलो 1, 2, 3, 4, 9, 2, 100, तो देखो यहाँ पे अनकाउंटेबल नहीं है, लास्ट पॉइंट है आपके पास क्या है, 100, तो काउंटेबल हो गया, राइट, तो इट इज ऑल्सो द बच्चो फाइनाइट सेट, दिस वन इज अ फाइनाइट सेट, राइट, तो फाइनाइट है तो कितने एलिमेंट्स ऑफ दिस सेट, आप कह सकते हो सर नंबर ऑफ एलिमेंट्स आर 100, बिकॉज ये फाइनाइट है इसीलिए लिख सकते हो, इनफाइनाइट होता तो नहीं लिख सकते, ऑल आर डिस्टिंक्ट, 1, 2, 3, 4, 5, 99 to 100 ऑल आर डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स है, ओके, राइट, ओके, नाउ द सेट ऑफ प्राइम नंबर्स लेस देन 99, राइट, तो सेट ऑफ प्राइम नंबर्स, बच्चों प्राइम की बात हो रही है, तो प्राइम नंबर शुरू होता है 2, 3, ओके, 5, 7, 11, 13, 17, 19, 5, 23, 29, 99 तो आप क्या लिख सकते हो, दिस इज आंसर इज इक्वल टू फाइनाइट सेट, क्या लिख सकते हो बच्चों, इट इज द फाइनाइट सेट, अंडरस्टैंड दिस, तो अगेन द फाइनाइट फर्स्ट पॉइंट इज अ नल सेट एंड सिंगलटन, मतलब नल सेट, सेकंड इज अ फाइनाइट और इनफाइनाइट सेट, चलो क्लियर, एनी डाउट फॉर दिस, नो, ओके, सो लेट्स स्टार्ट द न्यू एक्सरसाइज, ओके बच्चों, चलो क्वेश्चन नंबर 3, स्टेट वेदर द ईच ऑफ द फॉलोइंग सेट्स इज फाइनाइट और इनफाइनाइट, राइट, फाइनाइट और इनफाइनाइट, तो फर्स्ट ऑफ दैट द सेट ऑफ द लाइंस व्हिच आर पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ओके, तो पैरेलल टू एक्स एक्सिस तो आप जानते हो इनफाइनाइट लाइंस मिल सकती है, राइट, द सेट ऑफ लाइंस बोला है, ओके, तो बहुत सीधी बात है कि ए अल्टीमेटली क्या है बच्चों, इनफाइनाइट, राइट, देखो ए पैरेलल टू एक्स एक्सिस, तो कितनी लाइंस ऊपर नीचे मिल सकती है हमें, राइट, तो आप लिख सकते हो इट इज अ इनफाइनाइट सेट, चलो क्लियर, द सेट ऑफ लेटर्स इन अल्फाबेट, तो कितने बच्चों, ए बी सी डी ई डी और ई एफ जी एच आई जे के, ओके, अप टू ओके एक्स वाई जेड, बट काउंटेबल एंड जेड इज अ 26 नंबर, तो टोटल 26 है, सो दैट्स व्हाई इट इज अ ओके फाइनाइट सेट, क्या लिखते हो बच्चों, इसको फाइनाइट सेट, समझ में आ गया, ओके, एंड इज पॉसिबल, राइट, काउंटिंग है, तो ये सेट हो गया आपका
राइट, तो इसको क्या लिख सकते हो, नंबर ऑफ ए इज इक्वल टू, आप लिख सकते हो एलिमेंट्स आर 26, फाइनाइट है इसीलिए। ओके, द सेट ऑफ नंबर्स विच आर मल्टीपल्स ऑफ 5, तो 5 के मल्टीपल्स क्या हो सकते हैं बच्चों? ओके, तो 5 के मल्टीपल आप देखो 5, 10, 15, 20, राइट अप टू अनकाउंटेबल। ओके, जिसका एंड पॉसिबल नहीं है, 1,00,000 भी है वो 5 से है, तो कितने भी नंबर्स ऐसे 0 से जुड़ सकते हैं। सो दिस इज द इनफाइनाइट सेट, क्या है बच्चों, दिस इज द इनफाइनाइट। चलो ये इनफाइनाइट सेट हो गया, राइट। ओके, क्वेश्चन नंबर 4, द सेट ऑफ एनिमल्स लिविंग ऑन द अर्थ, ओ कितनी सारी, ओके कितने सारे अलग अलग टाइप्स के, तो आप कह सकते हो सर ए बी ऑल्सो द बहुत डाइवर्सिटी है, राइट, सो इनफाइनाइट सेट। ओके, इनफाइनाइट सेट, अंडरस्टैंड। ओके, क्वेश्चन नंबर 5 क्या लिखा है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 5 के अंदर, तो क्वेश्चन नंबर 5 है सेट ऑफ सर्कल्स पासिंग थ्रू द ओरिजिन। ओके, तो आप मान लो मैंने अभी बताया ये ओरिजिन है, तो इसमें से कितने सर्कल पास हो सकते हैं ऐसा अलग अलग रेडियस वाले, ओके ऐसे, ओके तो इनफाइनाइट सर्कल पास हो सकते हैं। ओके, सो दिस इज द इनफाइनाइट, राइट, तो सर्कल का इक्वेशन है आप पढ़ोगे एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू आर स्क्वायर, तो रेडियस अलग अलग वाले बहुत सारे पास हो सकते हैं, सो दिस इज द इनफाइनाइट सेट, कह सकते हो आप इसको। अगेन चलो क्वेश्चन नंबर 4 पे आते हैं बच्चों, तो ए है इन द फॉलोइंग सेट वेदर ए इज इक्वल टू बी, मतलब इक्वल है कि नहीं, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ इक्वल सेट्स, तो व्हेन द ए एंड बी सेट्स आर इक्वल, बिकॉज इफ ऑल द एलिमेंट्स ऑफ दिस आर एग्जैक्टली सेम, राइट, सो इट इज कॉल्ड द ए इक्वल टू बी। तो देखो यहाँ पे ए बी सी डी है बच्चों, यहाँ पर बी सी डी ए, ऑर्डर चेंज है, बट ए तो ए है, बी बी है, सी बी है, यस, तो हियर ए इज इक्वल टू बी, राइट, इस केस के अंदर पॉसिबल है, राइट, ओके, और जो इक्वल होता है वो इक्विवेलेंट होता ही है बच्चों, समझ में आ गया। ओके, चलो 2, 4, 6, 8, 10 ए सेट, बट सेट बी क्या है, एक्स इज, तो मैं यहाँ पे पहले नीचे लिखता हूँ बी इज इक्वल टू, क्या है बच्चों, ए सेट बिल्डर फॉर्म में सिंपल लाओ, इवन नंबर से पॉजिटिव इवन इंटीजर है और लेस देन 10, और 10 को लेना है, तो 2 आ गया, 4 आ गया, 6 आ गया, 8 आ गया, 10 ऑल आर इवन, ये तो सेम हो गया, सो ऑल्सो इट इज अ इक्वल टू बी, राइट, ओके, ए भी इक्विवेलेंट भी है, कितने नंबर ऑफ ए मतलब ऐसे कितने एलिमेंट्स कितने 1, 2, 3, 4, 5 इक्विवेलेंट है और फाइनाइट भी है, साथ में आपको समझ में आ रहा है। ओके, ए इज इक्वल टू बी, यहाँ पे देखो तो ए एक्स इज अ मल्टीपल ऑफ 10, ओके तो सेट ए क्या बनेगा बच्चों, मल्टीपल ऑफ 10, सो 10, 20, 30, 40 और सो ऑन, राइट, और देखो सेट बी में कौन एक नंबर आ रहा है, ए 15 आ रहा है, ए 25 आ रहा है, जो ए में नहीं है, तो एग्जैक्टली सेम होने चाहिए भले इनफाइनाइट हो, तो हियर ए डज नॉट इक्वल टू बी, अंडरस्टैंड, तो हमें यहाँ पे 3 केस में इक्वल टू बी मिला, एक केस में नहीं मिला, चलो अंडरस्टैंड, क्लियर। ओके, चलो बच्चों क्वेश्चन नंबर 5 जो इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है वो भी एक साथ साथ देख लेते हैं, वो खत्म हो जाए फिर, राइट, जी के लिए भी इम्पोर्टेंस है, बट जो टेक्स्ट बुक दिया है वो क्या लिमिटेशन के अंदर है। ओके, इसके तो बहुत सारे इनफाइनाइट क्वेश्चंस आपको सॉल्व करने पड़ेंगे, तो मेरे पास उसका सम है क्वेश्चन नंबर 5 एक्चुअल में क्या है। ओके, यहाँ पे आर द पेयर्स ऑफ द सेट्स आर इक्वल और गिव रीजन। ओके, तो मैं पहले यहाँ पे लिखता हूँ बच्चों ए इज इक्वल टू 2, 3 एंड सेट नंबर जो बी है वो आपके पास जो है वो एक्चुअल में एक्स एक्स इज अ सॉल्यूशन ऑफ, ओके तो x वेयर x इज अ सॉल्यूशन, ओके ऑफ x स्क्वायर प्लस 5x प्लस 6 इज इक्वल टू 0 आई थिंक, राइट, ऐसा ही दिया है। ओके, तो मैं पहले चेक कर लेता हूँ बच्चा इसको सॉल्यूशन, x स्क्वायर प्लस 5x प्लस 6 इज इक्वल टू 0, सो इधर 2 फैक्टर x प्लस 2 x प्लस 3 इज इक्वल टू 0, तो सॉल्यूशन सेट है x इज इक्वल टू -2 x इज इक्वल टू -3, राइट, अब चेक करो a आपके पास है 2, 3 और आपके पास जो बी की क्वांटिटी है वो -2, -3, तो सीधी बात है ए नॉट इक्वल टू बी, बट ए इक्विवेलेंट टू बी है, राइट, बट नॉट इक्वल टू में पूछा है। नाउ क्वेश्चन नंबर 2 पे चलते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 2 आपके पास है एक्स इज अ लेटर वर्ड फॉलो,
ओके सो मैं सेट डायरेक्ट लिख रहा हूँ फॉलो, तो F L O एंड W राइट इतना है एंड सेट B राइट मेरे पास सेट B है इट इज Y इज द लेटर ऑफ द ओके वर्ड वुल्फ वुल्फ मतलब W O L F राइट चेक करते हैं बच्चों यहाँ पे W है W O B है L B है F है यस तो A इज इक्वल टू B ऑल्सो इट इज A इक्विवेलेंट टू B चलो क्लियर समझ में आ गया क्वेश्चन नंबर 5 अंडरस्टैंड दिस ओके नाउ क्वेश्चन नंबर 6 सिंपल चीज है फ्रॉम द साइड्स आर गिवन बिलो साइड्स सिलेक्ट द इक्वल साइड खाली इक्वल साइड आपको बताना है तो चलो ये भी एक सेकंड के अंदर वो देख लेते हैं बच्चों ओके ये बहुत बेसिक कंसेप्ट है चैप्टर अगर समझो तो चार एक्सरसाइज के बाद शुरू होगा राइट तो क्वेश्चन नंबर 6 फ्रॉम द सेट्स आर इक्वल ऑन वन चलो सबसे पहले मैं सेट ए लिख रहा हूँ बच्चों कितना दिया है वो तो 2 है 4 है 6 है 2 4 सॉरी 8 एंड 12 तो 8 एंड 12 मेरे पास सेट बी है राइट तो सेट बी है वो 1 2 3 4 है चलो सेट सी राइट तो सेट सी है 4 है 8 है 12 है एंड 14 है राइट ओके उसके बाद सेट डी ले लेते हैं तो सेट डी में आपके पास क्या है 3 है 1 है 4 है 2 है चलो उसके बाद जी सॉरी ई है सेट ई चलो सेट ई -1 1 फिर एफ है तो एफ कितना है मेरे पास यहाँ पे 0 एंड ए ओके 0 एंड ए है और जी जो है वो 1 एंड -1 है और उसके बाद एच है 0 एंड 1 है तो 0 एंड 1 राइट 0 1 है क्लियर तो चलो मुझे बताओ यहाँ पे क्या पूछा है हमें क्वेश्चन इतने सारे नंबर सेट है आपके पास अलग अलग सेट है बिलो सिलेक्ट द इक्वल सेट इक्वल सेट का मतलब एलिमेंट्स भी इक्वल होने चाहिए और टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी इक्वल होने चाहिए तो लेट्स सी दैट चलो ढूंढो यहाँ से ये 2 4 8 12 थोड़ा इसे सेम लग रहा है बट यहाँ पे अलग आ गया है ओके 1 2 3 4 1 2 3 4 दिख रहा है यस तो पहला आंसर आपका है डी इज इक्वल टू डी चलो आगे बढ़ते बच्चों और कोई दिख रहा है ई और जी तो ई इज इक्वल टू जी राइट तो दोनों सेट इक्वल है -1 1 बाकी और कोई से 0 0 बट ए है और यहाँ पे 1 है राइट तो कोई सेट नहीं है चलो अंडरस्टैंड इधर बेसिक कंसेप्ट सारी जो डेफिनेशन है वो प्रिपेयर रखो ताकि आपको बहुत हेल्पफुल रहे ओके थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो इन नेक्स्ट लेक्चर ओके वी कंटिन्यू द चैप्टर नंबर 1 ओके एंड द इम्पोर्टेंस टॉपिक राइट तो कहीं पर नहीं जाइए कनेक्टेड रहिए एंड टिल देन एंड बाय बाय